हाय गाइस, आज हम लखनऊ में आए हैं। यहाँ पे एक 50 किलोवाट के सोलर इन्वर्टर में HW और स्टैंड बाई का प्रॉब्लम शो हो रहा है। तो सिंपली गाइस, अभी मैं इस इन्वर्टर को रिपेयर कर रहा हूँ और बड़ी ही आसानी से इसको मैं रिपेयर कर लूँगा। तो गाइस, अगर आप लोगों को किसी भी प्रकार के डेल्टा का इन्वर्टर रिपेयर करवाना है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा नंबर स्क्रीन पे दिख रहा है, आप मुझसे कॉल करके और रिपेयर करवा सकते हैं बिल्कुल कम प्राइस में।